لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم النبيين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكرى لأولي الألباب وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين بڑی محبت سے درود شریف پڑھیے اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد
المجيد الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا سيدي يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا شفيع المذنبين انتہائی قابل صد احترام بزرگ و دوستو، آپ حضرات میں سے بعض ساتھیوں کے حکم پر آج حضرت سیدنا ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر مبارک کرنے کی سعادت حاصل کروں گا. یہ بھی اتفاق ہی ہے کہ آج تک اس عنوان پر گفتگو کا موقع ہی نہیں ملا. اللہ تعالیٰ اس کوتاہی کو معاف فرمائے. اللہ تعالیٰ کو اپنے بندوں کا، اپنے پیاروں کا ذکر کرتے رہنا بڑا پسند ہے. اب دیکھیے نا، یہ حضرت ایوب علیہ السلام کا تذکرہ جو 23واں پارہ سورہ صاد کے اندر موجود ہے، سورہ انبیاء کے اندر بھی ہے. اب یہ جو سورہ صاد کے اندر آپ کا ذکر مبارک شروع ہوتا ہے کن لفظوں سے؟ وَذْكُرْ عبدنا ایوب. یہ جو ہمارا بندہ تھا نا ایوب، اس کا تو ذکر کرو. کیا چاشنی ہے اس میں؟ ہمارا بندہ جو ہے نا، ہمارا بندہ ایوب، اس کا تو ذکر کیجیے. اللہ تعالی نے حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کو بڑا مال دیا تھا، حسن بھی بڑا دیا تھا. یہ مال ہوتا ہے کئی طرح کا، ہر طرح کا مال دیا تھا. سونا مال ہے، سونا بھی دیا تھا. چاندی مال ہے، چاندی بھی دی ہوئی تھی. زمین ایک مال ہے، زمین بھی دی ہوئی تھی. یہ بھیڑیں، بکریاں، گائیں، اونٹ، ہر طرح کے جانور اللہ نے ان کو دے رکھے تھے. نوکر بھی بڑے تھے، غلام، لونڈیاں، بیویاں بھی چار تھیں، بیویاں بھی اللہ نے دے رکھی تھی، اولاد بھی دے رکھی تھی. بالعموم یوں ہوتا ہے کہ جب کسی بندے کے پاس مال زیادہ ہوتا ہے تو مال کی فراوانی اسے اللہ کی یاد سے غافل کر دیتی ہے اکثر کو. لیکن چند لوگ ایسے رہتے ہیں جو مال کی فراوانی کے باوجود اللہ کا ذکر، اللہ کا شکر ادا کرتے رہتے، ذکر اللہ کا بڑا کرتے تھے، ہر وقت اللہ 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 کرتے رہتے تھے. شیطان نے ایک مرتبہ کہا اللہ کی بارگاہ،
अल्लाह ठीक है, तेरा जिक्र बड़ा करता है, ये इसलिए करता है कि तूने दे भी तो बहुत कुछ रखा है ना। या अल्लाह अगर तू इसे न देता तो फिर देखता मैं ये तेरा जिक्र कैसे करता। शैतान का तो काम ही है ना अल्लाह के बंदों को, आदम अलैहिस्सलाम की औलाद को तंग करना। अल्लाह करीम ने फरमाया, इबलीस तुझे भूल है, ये मेरा बंदा है, ये हर हाल में मेरा जिक्र करेगा। अच्छा या अल्लाह अगर इतनी बात है तो जरा दे हम मुझे पावर, इसके जिस्म, इसके माल, सारा कुछ मेरे कंट्रोल में करना। अल्लाह ने फरमाया, जा सब कुछ तेरे कंट्रोल में किया। अब इस खबीस ने हजरत सैयदना अय्यूब अलैहिस्सलाम का जो माल था उसको तबाह करना शुरू किया, फूंक मारी, आग आई, सारी भेड़ों को जला गई, एक भेड़ बाकी नहीं बची। हजरत अय्यूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम को किसी ने आन के कहा, हजरत जी वो आपकी सारी भेड़ें जल गई हैं। फरमाया, जिसने दी थी उसी ने ले ली, मैं क्या करूं, शुक्र है अल्लाह का। फिर भी अल्लाह का जिक्र जारी। अब इसने फिर गुस्से में आन के जो गायें थी उनको फूंक मारी, फिर गायब से आग आई, सब गायें जल गई, एक गाय बाकी नहीं बची। फिर किसी ने आन के कहा, हजरत जी वो सारी गायें भी जल गईं। फरमाया, जिसने दी थी देने पर भी उसका शुक्र, वापस ले ली वापस लेने पर भी उसका शुक्र, अल्लाह का शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह। वो ऊंट वगैरह सब इसने फूंक मार मार के जला दिए, क्योंकि इसने अल्लाह से कहकर ये कंट्रोल मांगा था ना। लेकिन हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम तो अल्लाह का शुक्रिया अदा कर रहे हैं। खेत थे इनके, फसल थी, अब इसने फसल का रुख किया, फूंक मारी, सारी फसल जल गई। फिर हजरत अय्यूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम को किसी ने कहा, फरमाया, जिसने दी थी अल्हम्दुलिल्लाह ले ली, अल्हम्दुलिल्लाह, मैं क्या हूं, अपनी जात की नफी और अपने खालिक मालिक अपने परवरदिगार का हर आन शुक्र। ये जो वाकयात है ना, वाकयात ये हैं किस लिए, चस्का लेने के लिए नहीं। देखें, इंसान पर जिंदगी में हालात आते रहते हैं, कभी ऊंच कभी नीच, कभी तंगी कभी तुरश, कभी फराखी। तो बंदे को, मुसलमान को कुरान की तालीम सामने रख कर हर हाल में अपने खालिक और मालिक का शुक्र करना चाहिए। ये नहीं कि मुसीबत आई तो या अल्लाह मैनु माफ कर दे, कुछ चार पैसे आ गए अल्लाह की याद ही भूल गई ना। हर आन हर हाल में अल्लाह का शुक्र करना है। बच्चे पढ़ रहे थे उस्ताद के पास, हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम के, उस्ताद उठा किसी काम से, वो शैतान ने फिर तसर्रुफ किया, छत बच्चों पर गिरा दी, सारे बच्चे शहीद हो गए। अब देखो, एक बेटे की टांग टूट जाए कितनी तकलीफ होती है, लेकिन वो अल्लाह के नबी थे ना, सारे बच्चे शहीद हो गए। या अल्लाह दिए थे तब भी तेरा शुक्र, तेरा माल था तूने ले लिए तब भी तेरा शुक्र है, अल्लाह के जिक्र में कमी नहीं आई।
अल्लाह का जिक्र करते जा रहे हैं, करते जा रहे हैं। अल्लाह करे हमें भी ये दौलत मिल जाए ना, हम भी हर वक्त अल्लाह को याद करते रहे। अल्लाह अल्लाह करने अजीवा विच अल्लाह मर जावा, शैतान ने देखा ना ये तो फिर भी अल्लाह अल्लाह कर रहा है, अल्लाह को भूलता ही नहीं है। इतनी तकलीफें आ गई, औलाद गई, जायदाद गई, फिर भी अल्लाह अल्लाह कर रहा है। अब जिस्म हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम का बाकी रह गया था, अब उसने हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम के जिस्म मुकद्दस की तरफ फूंक मारी। एक थोड़ा सा बना जिस्म पर, वो बहा तो सारा जिस्म आहिस्ता आहिस्ता उस पर वो जख्मी जख्म हो गए, जिसे आप कोढ़ कह सकते हैं, वो बीमारी लग गई हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम को। बीवियों ने देखा कि अब तो बू आने लगी है जिस्म से, उन्होंने आहिस्ता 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 साथ छोड़ना शुरू किया। अब देखें ये तन्हाई बहुत बड़ी सजा होती है, दुख होता है बहुत बड़ा। बीवियां गईं, एक बीवी साथ रही बस, उसका नाम रहीमा या रहमत, इन दो दो नाम आते हैं, रहमत नाम है या रहीमा। और ये हजरत सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलाम की पोती नवासी लगती है। खैर बीवियां ने साथ छोड़ दिया, मुरीदों ने उम्मतियों ने दोस्तों ने साथ छोड़ दिया, दो दोस्त बाकी रह गए। अब महल्ले वालों ने कहा बू आ रही है इसको यहां से निकालो, गांव से निकाला, दूसरे गांव चले गए, वहां के लोगों ने कहा यहां से निकालो, वहां से निकाले गए। आखिर इन दो जो साथी थे, दो साथी, उन्होंने उठाया लपेटा एक बोरे के अंदर, एक दरख्त था बाहर, उस दरख्त के साए के नीचे उनको डाला और छोड़ के वो भी चले गए। बस एक वो वफादार बीवी साथ रह गई। ये जो वफादार बीवी होती है ना, ये अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत होती है, बहुत बड़ी नेमत। हजरत अमीर मुआविया रदी अल्लाह अन्हो, आपसे किसी ने पूछा जनाब ये फरमाइए खुश किस्मत तरीन इंसान कौन है? फरमाया खुश किस्मत तरीन इंसान वो है जिसके पास रहने के लिए अपना मकान हो, आने जाने के लिए सवारी हो, घर में इज्जत करने वाली और इज्जत को संभाल के रखने वाली बीवी हो। कितनी क्वालिटियां बयान हो गई, तीन। और चौथी हम जैसे लोगों से
यानी हुक्मरानों से दूर का भी वास्ता ना हो, न दुश्मनी का न दोस्ती का, सबसे खुशकिस्मत इंसान वो है। तो ये वफादार बीवी जो है ये अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत होती है। खैर वो जिस्म पर वो कीड़े चलने लग गए, सारा जिस्म खाया गया। एक दिन अल्लाह की बारगाह में अर्ज की, रब्बल आलमीन शैतान ने मुझे ये तकलीफ बहुत पहुंचाई है, या अल्लाह मेहरबानी फरमा। तो अब उसके बाद कुरान करीम इसको बयान करता है, लेकिन यहां पर मैं एक दो चीजें अर्ज करता हूं। बाज़ मुफस्सिरीन ने इस बात का इनकार किया है कि शैतान को ये पावर नहीं कि ये चीजें जला दे या जिस्म पर कोई कंट्रोल हासिल करे। और वो मुफस्सिरीन इमाम कुर्तबी वगैरह सूरह इब्राहीम से इस्तिदलाल भी करते हैं कि कयामत का दिन आएगा तो कयामत के दिन वकाल शैतान, शैतान बोलेगा लम्मा कुदिया अम्र, जब फैसला कर दिया जाएगा, इन्नल्लाह वादकुम वादल हक, ओए लोगो अल्लाह ने तुमसे एक सच्चा वादा किया था, वअदतुकुम फअखलफतुकुम, अल्लाह ने वादा किया था सच्चा और मैंने किया था तुमसे एक वादा, लेकिन मैंने तो वादा खिलाफी की, तुसी कौन ते मैं कौन। وَمَا كَانَ لِيَ عَلَيْكُمْ مِنْ سُلْطَانٍ إِلَّا أَنْ دَعَوْتُكُمْ فَاسْتَجَبْتُمْ لِي فَلَا تَلُومُونِي وَلُومُوا أَنفُسَكُمْ। शैतान कहेगा ओए बंदो, मैंने कोई तुम्हें पकड़ कर तो गुनाह की तरफ नहीं ले गया था ना, और चोरो मुझे कोई तुम्हारी बॉडी पर कंट्रोल तो नहीं था कि मैंने तुम्हारा हाथ पकड़कर चोरी की तरफ तुम्हें खींचा था, ओ शराबियो मैं कोई तुम्हें मजबूर करके शराब थोड़ी पिलाता था, ओ जानियो मैं कोई तुम्हें मजबूर करके जिना तो नहीं खिल कराता था, ओए फ्रॉडियो मैं कोई तुम्हें मजबूर करके फ्रॉड तो नहीं, मुझे तो पावर ही नहीं थी, मेरा तो काम था तुम्हें उंगल लगाना, उंगल लगाता था तुम मेरी उंगल के पीछे पीछे आते थे, और मैनू मैंने क्यों मार दे हो, लूमू अनफोसकुम मैंने मारो अपने आप नो, तुहानू इन्नी भी अकल नहीं सी लग गए जे मेरे पीछे। क्योंकि शैतान कयामत के दिन खुद इकरार करेगा कि मेरा कोई बस तुम्हारे जिस्म पर नहीं चलता था, तो जब आम लोगों पर बस नहीं चलता तो अल्लाह के नबी के जिस्म पर उसका बस कैसे चल सकता है। ये इमाम कुर्तबी ने फरमाया और अल्लामा गुलाम रसूल सईदी साहब ने इसी को तरजीह दी। लेकिन मेरा ख्याल ये है, मेरे अपने जेहन में बात आ रही थी, अब अल्लाह जाने अगर सही है तो अल्लाह की तरफ से है, अगर गलत है तो मेरी तरफ से है, कि वाकई शैतान को बंदों के जिस्म पर कंट्रोल तो नहीं, लेकिन उसने अल्लाह की बारगाह में अर्ज की थी ना, या अल्लाह मुझे कंट्रोल दे मैं इम्तिहान लूं, तो चूंकि उसने कंट्रोल मांगा तो अल्लाह ने कहा जा तू कंट्रोल भी ले ले, फिर भी मेरा बंदा अल्लाह अल्लाह ही करता रहेगा।
قرآن پاک کی آیات کا ترجمہ سن لیجیے. وَاذْكُرْ عَبْدَنَا أَيُّوبَ, یاد کرو ہمارے بندے ایوب کو. پتہ چلا اللہ کے بندوں کو یاد کرنا یہ اللہ کو بڑا محبوب ہے, اللہ کو بڑا پسند ہے. وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِبْرَاهِيمَ, اے پیارے حبیب اس کتاب میں نا ابراہیم علیہ السلام کا بھی ذکر کیجئے نا. تو حدیث شریف ہے ان دا ذکر الصالحین تتنزل الرحمہ, جب نیکوں کا ذکر کیا جائے تو اس وقت اللہ کی رحمت نازل ہوتی ہے. بندوں کا ذکر کیا جائے اللہ کی رحمت ہوتی ہے. اور سب بندوں میں سے افضل کون ہے, ساری مخلوق میں سے افضل کون ہے؟ اللہ کے محبوب علیہ السلام سب سے لا سب سے بالا. بی سب سے بالا ملک کونین میں انبیاء تاجدار, ملک کونین تو عادت ہے نا سرکار کا ذکر کرتے رہتے ہیں. ایک مرتبہ میں ملتان جلسے پر حاضر ہوا, سرکار کا ذکر کیا تو اللہ کا شکر ہے ایمان والے جب سرکار کا ذکر سنتے ہیں تو خوش ہوتے ہیں. اچھا کئیوں کو تکلیف بھی بڑی ہوتی ہے, یہ کیا کر رہے ہیں, بس شرک ہی کرتے پے ہیں, انہوں اور آندہ ہی کچھ نہیں. ایک نوجوان وہ بعد میں ملا, کہنے لگا جی آپ نے تقریر تو کی لیکن آپ نے کوئی عمل کی بات نہیں کی. حالانکہ عمل کی بات ضروری ہوتی ہے نا. میں نے کہا یہ سرکار کی تعریف کرنا یہ بھی عمل ہے کہ نہیں؟ میرے منہ کی طرف دیکھے وہ, میں نے کہا بول بیٹے, سرکار کی تعریف کرنا یہ بھی عمل ہے کہ نہیں؟ ہے, اس کو ماننا پڑا ہے. میں نے کہا تو نماز پڑھے گا, پڑھنی چاہیے, میں نہیں کہتا نہ پڑھو, پڑھنا پڑو گے تو پھینٹا تو لگے گا, اللہ معاف کرے تو اس کی مہربانی. اوے نماز بھی عمل ہے, پر نمازیں کیا پتہ قبول ہیں کہ نہیں. جب تم محبت سے مصطفیٰ کا ذکر کرو گے وہ تو قبول ہوتا ہے نا. اللہ اکبر, یا رسول اللہ, یا رسول اللہ, اگر بندوں کا ذکر کرنا معیوب بات ہوتی اللہ کبھی نہ کہتا. وَاذْكُرْ عَبْدَنَا أَيُّوبَ إِذْ نَادَى رَبَّهُ أَنِّي مَسَّنِيَ الشَّيْطَانُ بِنُصْبٍ جب اس بندے نے اپنے رب کو پکارا. کس کو پکارا؟
पता चला जब बंदा अपने रब को पुकारता है अल्लाह को, वो बंदा बड़ा ही प्यारा लगता है। अल्लाह को पुकारो अल्लाह जवाब देता है, अल्लाह को पुकारो अल्लाह गुस्सा नहीं करता। ये जो आजकल बड़े बड़े सेठ सखी बने फिरते हैं ना, बड़े सखी हैं, हाँ सखी भी हैं, लेकिन इंसानी फितरत है। सेठ जी हाँ जी कुछ दो ना जी, चाहिए कुछ, भाग लगे रहे कुछ देगा, फिर कहो सेठ जी 10-15 मरतबा कहो तो कितना ही हलीम तबा सेठ हो नाराज हो जाएगा, तेनू कुछ मैं तेरे ऐसे बैठाए थे, कोई लड़ेगा ना। लेकिन अल्लाह ताला ऐसा सखी ऐसा करीम है, जितनी मरतबा उसे पुकारो वो राजी रहता, कहता लबैक, वो पुकार का जवाब देता है। अल्लाह कहता है याद करो ना अय्यूब को, जब उसने अपने रब को पुकारा। ये पुकारने वाले कौन है? अल्लाह के नबी अय्यूब अलैहिस्सलाम। ये तो अय्यूब अलैहिस्सलाम थे ना, अल्लाह करीम तो ऐसा सखी है, अगर कोई उसे वैसे ही पुकार ले, दिल से ना पुकारे, अल्लाह तो उसको खाली नहीं रहने देता, अल्लाह तो उसको भी देता है ना। वो एक आदमी बुत को पुकारा करता था, या सनमी, ओए मेरे बुत्ता, ओए मेरे बुत्ता, ओए मेरे बुत्ता, बुत को पुकारता रहता था, बुत ना सुने ना जवाब देवे। एक दिन गलती से उसके मुंह से निकल गया सनम की बजाय समद, या समदी, सनम का माना बुत और समद का माना बेनियाज। अल्लाह ताला ने उसे जवाब अता फरमाया, लबैक या अब्दी, मेरे बंदे मैं हाजिर, बोल क्या चाहता है। तो मैं हाजिर, बोल क्या चाहता है। फरिश्तों ने कहा या अल्लाह इसने तो तुम्हें पुकारा नहीं है, इसके दिल में तो बुत है, ये तो गलती से इसके मुंह से तेरा नाम निकल गया। अल्लाह ने फरमाया देखो इतने साल ये बुत को पुकारता रहा, बुत ने जवाब नहीं दिया, अगर मैं भी जवाब ना देता तो मुझ अल्लाह में और बुत में क्या फर्क रहता है। ओ बंदे तू तो मुस्तफा का उम्मती है, उसके महबूब का कलिमा पढ़ने वाला है, अगर तू अल्लाह को पुकारेगा तू कैसे खाली रह जाएगा। अल्लाह को याद किया कर, और फिर अल्लाह को याद करने वाले पता कितने प्यारे होते हैं रब को। लो हजा सरकार का फरमान सुन लो, नबी करीम अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि अल्लाह के कुछ फरिश्ते हैं जो जमीन पर ना चक्कर लगाते रहते, देखते रहते, जब उनको अपने मतलब की शय नजर आती है ना तनादौ, फिर वो एक दूसरे को आवाज लगाते, ओए आजो आजो आजो, हलुम्मु इला हाजतकुम, आजो अपने मतलब की शय ये है आजो। तो उनके मतलब की शय क्या है? अल्लाह के जिक्र की महफिल, जहाँ अल्लाह के जिक्र की महफिल सजी होती है ना वहां आ जाते हैं वो। और नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, बुखारी और मुस्लिम की हदीस है, सरकार फरमाते हैं वो फरिश्ते आन कर उन बंदों के ऊपर अपने परों की छांव कर देते हैं, आए इस तरह अपना पर खोल लेंगे इस तरह सारी महफिल पर, फिर उसके ऊपर, फिर इस तरह आसमान तक फरिश्तों की लाइन लग जाएगी। नबी करीम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया जब महफिल जिक्र ख़त्म हो जाती है, लोग घरों को चले जाते हैं, फरिश्ते अल्लाह की बारगाह में, अल्लाह करीम पूछता है कहाँ से आए हो? या अल्लाह ज़मीन पर गए थे, वो खैर थी, क्या लेने गए थे? अल्लाह जानता सब कुछ है, फिर भी पूछता है, तो फरिश्ते कहते हैं या अल्लाह तेरे बंदों ने वहाँ तेरे जिक्र की मजलिस बपा की हुई, या अल्लाह हम उस महफिल के अंदर गए थे, मजलिस के अंदर गए थे।
अल्लाह के फिर मैं गए हैं उन बंदों ने कहीं मुझे देख तो नहीं लिया? नहीं या अल्लाह देखा तो नहीं। अच्छा ये बताओ अगर देख लेते फिर, या अल्लाह बिन देखे इतना तेरा जिक्र कर रहे थे, अगर देख लेते फिर पता नहीं तुझे कितना याद करते। अच्छा ये बताओ वो क्या कर रहे थे? या अल्लाह वो कभी सुभान अल्लाह, कभी अल्हम्दुलिल्लाह, कभी ला इलाहा इल्लल्लाह, कभी अल्लाहु अकबर तेरा जिक्र कर रहे थे। अब देखो ना, सुभान अल्लाह में भी अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह में अल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह में अल्लाह, और अल्लाहु अकबर में भी अल्लाह। अच्छा फिर एक मजे की बात बताऊं, ये लफ्ज अल्लाह ऐसा लफ्ज है, इसके हर हर जुज में उसी के जलवे हैं। देखो लिखो अल्लाह, मतलब मैं ऐसे करूं तो ये है अलिफ और ये पहला लाम, ये दूसरा लाम और उसके बाद ये हा, ये क्या है? अल्लाह। अब अगर अलिफ को हटा दूं तो बाकी क्या बचेगा? लिल्लाह। अगर ये लाम हटा दूं तो फिर लहू, लहू, लहू मा फिस समावाति वल अर्द। अगर इसको भी हटा दूं तो बाकी हू। तो ये क्या अल्लाह का प्यारा नाम है, इसके हर हर हरफ में उसी ही के जलवे नजर आते हैं। अच्छा खैर अल्लाह फरमाएगा, अच्छा ये बताओ कुछ मांग तो नहीं रहे थे मुझसे? या अल्लाह मांग रहे थे, या अल्लाह जन्नत दे दे, जन्नत दे दे। हैं, उन्होंने कहीं जन्नत देख तो नहीं ली? नहीं या अल्लाह देखी तो नहीं। अच्छा ये बताओ अगर देख लेते तो? या अल्लाह बिन देखे ही इतनी तमा कर रहे थे जन्नत की, अगर देखी होती फिर पता नहीं कितनी तमा करते। अच्छा फरिश्तों ये बताओ किसी चीज से पनाह तो नहीं मांग रहे थे? बिल्कुल या अल्लाह कह रहे थे, या अल्लाह हमें जहन्नम से बचा, जहन्नम से बचा। हैं, जहन्नम देख ली उन्होंने? नहीं या अल्लाह देखी तो नहीं। अच्छा जी अगर देख लेते फिर? या अल्लाह बिन देखे ही इतना डर रहे थे जहन्नम से, अगर देख लेते फिर पता नहीं कितना डरते। अच्छा फरिश्तों मुझे ये बताओ और क्या कह रहे थे, और क्या मांग रहे थे? या अल्लाह वो कह रहे थे, या अल्लाह हमें बख्श दे, या अल्लाह बख्श दे, या अल्लाह बख्श दे, या अल्लाह बख्श दे। नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, ए मेरे फरिश्तों गवाह बन जाओ इस महफिल जिक्र में आने वाले एक एक को, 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 एक एक को मैंने बख्श दिया। अल्लाह, और जो बात करनी है ना वो आगे आ रही है। सरकार फरमाते हैं एक फरिश्ता कहेगा, या अल्लाह ये तो सारे बख्शे गए, सारे बख्शे गए, या अल्लाह ये तो सारे बख्शे गए, पर एक बंदा इनमें से नहीं था, वो तेरे जिक्र के लिए नहीं आया था, वो तो वैसे गुजर रहा था, उसने देखा कि चार बंदे बैठे हुए, ये क्या कर रहे हैं बैठ कर, बस वो वैसे आन के बैठ गया था, या अल्लाह वो इनमें से नहीं था, मौला वो भी बख्शा गया कि नहीं बख्शा गया? नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह इरशाद फरमाता है, ए मेरे फरिश्तों अगर के वो जिक्र वालों में से नहीं था, अगर के वो मुझे याद करने के लिए नहीं आया था, लेकिन फिर भी मैंने उसे बख्श दिया, क्योंकि फइन्नहुम कौमुन ला यशबा बिहिम जलीसुहुम, इसलिए कि ये अल्लाह अल्लाह करने वाले ऐसे लोग हैं जो इनके पासा के दो घड़ियां बैठ जाता है वो भी कभी बदनसीब रहता ही नहीं। ओए अल्लाह अल्लाह करने वाले जो है ना, रब को पुकारने वाले, उनके पास बैठने वाला बदनसीब नहीं होता। हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम अल्लाह के शान वाले नबी, इज़्ज़ना दा रब्बा, जब अपने रब को
या अल्लाह अन्नी मसनी अश्शैतान बिनुस्बिन शैतान ने दुख भी मुझे दिया है अजाब भी दिया है। अब यहां एक मसला याद रख लीजिए, नेमत अगर आती है वो किसकी तरफ से, तकलीफ आती है वो किसकी तरफ से, अल्लाह की तरफ से, सब कुछ अल्लाह की तरफ से होता है। लेकिन अल्लाह की बारगाह का एक प्रोटोकॉल है, वो जरा ज़हन में रख लेना। वो प्रोटोकॉल क्या है, जब नेमत मिले, जब भलाई मिले तो कहो या अल्लाह ये तूने करम किया है, और अगर तकलीफ पहुंचे तो फिर इस तकलीफ को अल्लाह की तरफ मनसूब ना करे, होती उधर से है लेकिन उसकी अजमत का तकाजा ये बंदा, हाँ मेरे आमाल दी शामत है, अब मेरा ये अपना ही कसूर है ना, तो ये अल्लाह की तरफ निस्बत ना करे। किसकी तरफ निस्बत करे, अपनी तरफ निस्बत करे, अपने नफ्स की तरफ निस्बत करे, शैतान की तरफ निस्बत करे। हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम शैतान की तरफ निस्बत करते हुए फरमाते हैं, अगर के हकीकी तौर पर सब कुछ देने वाला अल्लाह, लेकिन जाहिरी सबब भी शैतान बना था। अन्नी मस्सनी शैतान बिनुस्बिन वअज़ाब, अल्लाह ने दुआ कबूल फरमाई। बीवी थी ना, पास बीवी ने अर्ज किया, ऐ अल्लाह के पाक नबी अय्यूब अलैहिस्सलाम, तकलीफ काफी हो गई आपको, तो अल्लाह की बारगाह में अर्ज कर देते, क्योंकि सारा जिस्म ही ऐसा हो चुका था, तो आप अल्लाह की बारगाह में अर्ज कर लीजिए तो अल्लाह आपको शिफा देगा। और खुद ये पाक बीवी, पहले इतना माल था लेकिन अब कुछ भी नहीं रहा था पास, लोगों के घरों में जाकर काम करके लोगों के बर्तन धो, ये कपड़े धो, ये घरों में काम करने वाली जो मासियां थी, ये घरों में काम कर करके अपना पेट भी पालती हूँ और अय्यूब अलैहिस्सलाम को भी खिलाती हूँ। यहां मेरी एक बात याद रखना, कभी अपने आप को इस पोजीशन में देख करके मैंने नौकरानियां रखी हुई हैं काम के लिए, कभी तकब्बुर ना करना, वो बड़ा ही बेनियाज है, वो चाहे तो यूं पता भी नहीं चलता, ऊपर वाली नीचे, नीचे वाली ऊपर। तो ये भी तो हो सकता है कि तुम खुद किसी के घर मुलाजिम बन जाओ, उसके बच्चों को खिलाने पर लग जाओ, तुम्हारी बीवी, तुम्हारी बेटियां, ये अल्लाह ताला है ना। उस पाकबाज बीवी जिनका नाम है रहीमा, अर्ज किया ए अल्लाह के प्यारे नबी जी, आप भी तो अल्लाह की बारगाह में दुआ मांगिएगा। अर्ज फरमाया इंशाअल्लाह मैं अल्लाह की बारगाह में अर्ज करूंगा। ये गई हुई थी काम के लिए, अल्लाह की बारगाह में हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने मांगी दुआ, अल्लाह ताला फट मेहरबान हो गया। अल्लाह ने इरशाद फरमाया उर्दुक दिरी दिल के, ए प्यारे अय्यूब जरा पांव की ठोकर तो जमीन पर मार, उधर अल्लाह के नबी अय्यूब अलैहिस्सलाम ने पांव की ठोकर जमीन पर मारी, अल्लाह ताला ने हजरत अय्यूब के पांव की ठोकर का सदका नीचे से पानी का ठंडा मीठा चश्मा जारी फरमा दिया। अल्लाह वैसे भी तो चश्मा जारी कर सकता था ना, लेकिन चश्मा जारी कैसे कराया, चल सोने तू पैर दा ठुड्डा मार,
ताकि लोग मेरे प्यारों से बदजन ना हो, लोगों को पता चल जाए वो मेरे प्यारे जब मेरे होते हैं ना तो इनके पांव की ठोकर के अंदर जमाना रख दिया जाता है। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया मुतसलुन बारिदुन व शराब, ए प्यारे अय्यूबिये जो चश्मा पानी का जारी हुआ चल इसके अंदर गुस्ल फरमा। अल्लाह की शान, हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने जब गुस्ल फरमाया अल्लाह करीम ने सारी बीमारियां आनन फानन दूर फरमा दी, सारा जिस्म पाक हो गया, साफ हो गया। फरमाया वह शराब जिसको पी भी हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने जब पिया अल्लाह ने अंदर की सारी बीमारियां दूर फरमा दी, खूबसूरत जवान बन के सामने आने लगे। उधर बीवी वापस आई, इधर देखा बीमार अय्यूब नजर नहीं आए, उधर देखा बीमार अय्यूब नजर नहीं आए। या अल्लाह कहाँ चले गए, कहीं शेर तो नहीं खा गया, कोई भेड़िया तो नहीं खा गया। उधर अय्यूब अलैहिस्सलाम तशरीफ ला रहे हैं, क्या जवानी का आलम है। रहीमा पहचान न सकी और आन के कहा ए अल्लाह के बंदे यहाँ एक बीमार था तूने देखा तो नहीं, जब तू जब ठीक था तो बिल्कुल तेरे जैसा ही था और तेरे जैसा ही खूबसूरत था, तूने देखा तो नहीं। हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने मुस्कुरा के फरमाया ए बीवी तूने मुझे पहचाना नहीं, मैं तो वही अय्यूब हूँ। अल्लाह का शुक्र अदा किया। खेत थे ना, खेत एक खेत पर अल्लाह ताला ने फरिश्तों को भेजा, जाओ बादल ले जाओ और यहां बारिश बरसाओ। उस खेत पर बारिश बरसी तो बारिश क्या थी, सोना ही था, वो सोने का भर गया, दूसरा खेत चांदी का भर गया। एक हदीस शरीफ में आता है सोने की टिड़ियां अल्लाह ने भेजी, गुसल कर रहे थे ना, ठीक ठाक हो गए गुसल कर रहे थे तो एक सोने की टिड़ियां देखी ना आ रही हैं तो उनको पकड़ना शुरू कर दिया, पकड़ना शुरू कर दिया। अल्लाह ने फरमाया तू बड़ा लालची है, हैं तू खलोंदा नहीं इन्ना कोई, या अल्लाह वो तेरी अताद है, मैं तेरी अताद का कोई मुनकर तो नहीं ना, या अल्लाह मैं मुहताज हूँ तेरी अताद। हजरत अय्यूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह ताला ने ये माल दिया, बच्चे भी थे पहले, उन बच्चों का क्या हुआ था, शहीद हो गए थे। अल्लाह फरमाता है वहबना लहू अहला, हमने जो उसके घर वाले थे ना सारे उसको उतार दिया, जितने बच्चे फौत हुए थे शहीद हुए थे अल्लाह ताला ने सारे दोबारा जिंदा करके हजरत अय्यूब के सामने कर दिए। प्यारे प्यारे बेटे वो भी, प्यारियां बच्चियां वो भी, वाह अहला। हजरत अय्यूब के घर वाले अल्लाह ने हजरत अय्यूब को अता कर दिए, यही नहीं बल्कि जितने पहले थे शासन हजरत अय्यूब ने जब और की तो इस रहीमा से भी और बीवियों से भी अल्लाह ताला ने पहली जितनी औलाद अता फरमा दी। अल्लाह फरमाता रहमतन मिन्ना व ज़िक्रा लिउलिल अलबाब, ये हमारी रहमत है, रहमत है, अपनी रहमत की वजह से हमने हजरत अय्यूब को ये सब कुछ अता किया, पहले से भी ज्यादा माल दिया। और अकलमंदों के लिए इसमें नसीहत है, नसीहत
जब हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम बीमार थे उस वक्त इस पाक बीवी से कोई बात हो गई, मुंह से कोई बात निकल गई, हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम को बात पसंद ना आई, गुस्से में आ फरमाया मैं ठीक हूंगा ना, तो अल्लाह की कसम है तुझे मैं 100 सोटे मारूंगा, 100 छड़ियां मारूंगा, कसम खा ली थी। और जब ठीक ठाक हो गए ना, कसम याद आई तो अब बड़े परेशान के या अल्लाह इतनी वफादार बीवी, इतनी खिदमत गुजार बीवी, इसने मेरा उस वक्त साथ दिया जब सब साथ छोड़ गए थे, या अल्लाह मैं इसको अब 100 कोड़े मारूं, 100 सोटियां मारूं, या अल्लाह क्या करूं। अल्लाह ताला ने अपने प्यारे बंदे की कसम को भी पूरा किया और उस बीवी पर भी मेहरबानी फरमाई, फरमाया चल इस तरह कर, एक झाड़ू ले, झाड़ू बना 100 तिनकों का, 100 तिनकों का झाड़ू बना के जरा ऐसे करके अपनी बीवी के जिस्म से लगा दे, तेरी कसम पूरी हो जाएगी। وخذ بيدك ضغصا فاضرب به ولا تحنس, झाड़ू लेकर ना ये बीवी को मार, हानिस ना बन, कसम ना तोड़, कर ले इस तरह। إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب, हमने इसे सबर करने वाला पाया, इस अय्यूब को सबर करने वाला पाया, क्या अच्छा बंदा था ये अय्यूब, क्या अच्छा बंदा है। इन्नहु अव्वाब, ये रब की तरफ बड़ा रुजू करने वाला था, हर बात पर रब की तरफ रुजू, हर बात पर रब की तरफ रुजू। तो इस किस्सा में हमारे लिए क्या सबक है कि हर हाल में हर घड़ी रुजू किसकी तरफ करना है, अपने अल्लाह की तरफ, अपने अल्लाह की तरफ रुजू करना है, और जो अल्लाह वाले हैं उनका अदब करना है, अल्लाह वालों का अदब करना है, अल्लाह की तरफ रुजू करना है, हर हाल में खा सख्ती हो, खा खुशी हो, खा गमी हो, अपने अल्लाह की तरफ रुजू करो, अल्लाह की तरफ ध्यान करो, अल्लाह ताला आखिर तुम्हारी मुश्किलें आसान फरमा देगा। वैसे एक बात है, ये जो अल्लाह के प्यारे होते हैं ना, इन्हें तकलीफें भी बहुत आती हैं, बहुत तकलीफें आती हैं। जिला सियालकोट में एक जगह है आलो महार शरीफ, वहां के एक सज्जादा नशीन थे शाह साहब, बहुत बड़े खतीब थे, साहबजादा सैयद फैजुल हसन शाह साहब, बड़ी तेज गुफ्तगू करते थे, बड़ी तेज तेज, शायद आप में से कईयों को, बुड्ढों बुड्ढों को याद होगा, बड़ी तेज तकरीर किया करते थे वो, अक्सर एक जुमला फरमाया करते थे, रब नाल यारी लाई नहीं ते उन्हें लम्या पाया नहीं, रब नाल यारी लाई नहीं ते उन्हें लम्या पाया नहीं। जब बंदा अल्लाह के साथ यारी लगाता है ना, तो फिर अल्लाह ताला उसे आजमाता भी है। ये ना कहो कि बंदा कहे मैं यारी ला ली, उनमें अल्लाह अल्लाह कर दा दे, बस सौखा ही होवांगा, जिन्हें सच्चे दिल नाल यारी लाई अल्लाह फिर उन्हें आजमाएगा भी, आजमाएगा भी। हदीस शरीफ में है, एक सहाबी ने नबी करीम अलैहिस्सलाम की बारगाह में अर्ज किया, आका मुझे आपसे बड़ा ही प्यार है, बड़ा ही प्यार। फरमाया सच कहते हो? जी
ही आका सच कहता, मुझे आपसे बड़ा ही प्यार। फरमाया अच्छा, फिर जिसको मेरे साथ ज्यादा प्यार होता है ना, फिर अल्लाह उसको तकलीफ भी देता है, आजमाता भी है। तो ये हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम को शायद किसी ने ये भी कहा था, ताना दिया था, ओ अय्यूब तू अन्ने मैं अल्लाह का बड़ा प्यारा, जे तू प्यारा हों तेन इन तकलीफा आंदियाँ क्यों, ये तकलीफा आनी है इस गल तू अल्लाह का प्यारा शेर। नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया नहीं, सबसे ज्यादा तकलीफें अंबिया किराम अलैहिमुस्सलाम पर आती हैं। सुम्मल अमसल फल अमसल, फिर दर्जा बदर्जा। फरमाया नबियों में से सबसे ज्यादा तकलीफ मैं मुस्तफ़ा पर आई है। थोड़ी सरकार ने मुसीबतें झीली अल्लाह की राह में, तो अल्लाह की राह में जो आते हैं अल्लाह उनको तकलीफें देता है, लेकिन अल्लाह ताला साबित कदमी नसीब फरमाए। वाला नबलुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफ वल जू वनक्स मिनल अमवाल वल अनफुस वस्समरा وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون आजमाते हैं, तो जो आजमाइश में पके रहते हैं फिर ओला लोगों पर फिर अल्लाह की तरफ से सलवात नाजिल होती है। सलवात किन पर आती है? साबिरीन पर, जो साबित कदम रहते हैं। अल्लाह की रहमत भी इन पर नाजिल होती है। अल्लाह ताला मुझे आपको सबको आफियत नसीब फरमाए, उसकी तौफीक भी नसीब फरमाए। इम्तिहान मांगना नहीं चाहिए, इम्तिहान के हम काबिल नहीं है, आफियत अल्लाह ताला फरमाए। और अगर किसी पर इम्तिहान आए तो अल्लाह ताला छोटा यानी बकरा एक लड़की के लिए और लड़के के लिए दो। मुर्शिद मन मेरे विच लाई नफीस बात दानी मिले हर रगे ला इलाहा इल्लल्लाह।
La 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 la